हेलो गाइज़, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों, अगर आप सभी लोगों को जो है अपने फ़ोन में जो है साउंड प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे आपको जो है बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। यहाँ पे आपको कई सारे एप्लीकेशंस जैसे कि व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, इन सारी एप्लीकेशंस में आपको जो है साउंड प्रॉब्लम आती है। तो आज के इस वीडियो में गाइज़ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सभी लोगों को जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिए गाइज़, वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आप सभी को बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइज़ आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे जाना है। जिसके बाद गाइज़ यहाँ पे आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि कहीं आप सभी लोगों ने अपने फ़ोन में साइलेंट मोड तो ऑन तो नहीं करा हुआ है, क्योंकि अगर आप साइलेंट करेंगे तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। तो वो सारी चीज़ें सबसे पहले आप अपने फ़ोन में देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे गाइज़ आपको जो है साउंड इफ़ेक्ट करके सबसे नीचे में ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज़ यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। तो यहाँ पे आपको जो है इस तरीके से जो है फर्स्ट में ऑप्शन आ रहा है, उसको आपको इस तरीके से इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों, आपको जो है बिल्कुल भी कुछ भी सेटिंग नहीं करनी है, बस इसको आपको ऑन कर देना है और यहाँ पे आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइज़ यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन आता है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है, जिसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर स्पीकर करके ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लियर स्पीकर पे क्लिक करके जो है क्लियर कर देना है। जैसे ही आप क्लियर स्पीकर पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में 30 सेकंड तक एक साउंड बजेगा, तो वो साउंड को आपको बजते देना है। वो साउंड बजेगा, इसका मतलब ये है कि आपका जो स्पीकर है वो यहाँ पे क्लियर हो रहा है। तो उसके बाद आपको जो है 30 सेकंड बाद उसको बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको सेटिंग को ओपन करके एप्लीकेशन में जाके यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन में जाना है। जिसके बाद यहाँ पे आपको दोस्तों, जिस भी एप्लीकेशन में आपको साउंड प्रॉब्लम आती है, सपोज़ मेरे को व्हाट्सअप में आ रही है, तो इस तरीके से मैं सर्च करता हूँ व्हाट्सअप लिख के। इसके बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, तो आप भी ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज़ यहाँ पे आपको जितने भी सारे परमिशंस दिखाई दे रही है, तो सभी परमिशंस को गाइज़ यहाँ पे आपको जो है क्लिक करके उसको अलाउ कर लेना है। तो सभी परमिशंस को अलाउ कर लीजिए वन बाय वन क्लिक करके। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है इस एप्लीकेशन को जो है अपने फ़ोन में अपडेट करना है। हो सकता है आपने अपडेट नहीं किया हुआ है, जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो आप अपने फ़ोन में जो है सिंपली से इसको अपडेट कर लीजिए। जिसके बाद गाइज़ आपको डेफिनेटली कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप सभी लोग मेरे को कमेंट करके बताइए। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।